प्लेटिपस एक बहुत ही यूनिक और अजीब जानवर है जो सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। प्लेटिपस एक ऐसा जानवर है जो अंडा देता है पर फिर भी मैमल्स है। प्लेटिपस का पेट नहीं होता, उनका खाना सीधा उनकी आंत में जाता है। मेल प्लेटिपस के पिछले पैरों में एक जहरीला कांटा होता है। प्लेटिपस पानी में जाके अपनी आँख, कान और नाक बंद कर लेता है, फिर भी शिकार करता है अपने बिल के सेंसर से, जिसमें इलेक्ट्रिक सिग्नल को फील करने की पावर होती है। फीमेल प्लेटिपस के निपल्स नहीं होते, दूध उनके स्किन से निकलता है। हमारे 2 सेक्स क्रोमोसोम्स होते हैं पर प्लेटिपस के पास 10 होते हैं। मतलब ये नेचर का फुल कॉम्बो पैक है। बर्ड, रेप्टाइल और मैमल सब एक साथ। ऐसे अमेजिंग फैक्ट के लिए लाइक और फॉलो करना मत भूलना।